अगर थोड़े केले तो इधर पड़े, ये अपने बकरियों को खिला रहे का दरख्त वो है। अभी इधर से जाते केले निकाल पकड़ते हैं और घर लेके चलते हैं, उन लोग को पक्के करते हैं। ये हम लोग पहुंच चुके हैं वहाँ पे, थोड़े केले पड़े, हम यहाँ पे केले निकालने के लिए आए हैं। देखो गैस, कल हम लोग ने केले यहाँ पे छुपाए थे ताकि कोई नहीं लेके जाए केलों को यहाँ। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, तो कैसे हैं आप सब। आज भी सुबह सुबह निकला हूँ बाहर का नज़ारा देखने के लिए। देखें फसल हम लोग का गाड़ी प्यारी से रुकी हुई है, उधर रुका हुआ है, नज़ारा चेक करें गाइस यहाँ से। आज हम लोग एक खेल करने वाले हैं, हाइड एंड सी। एक बच्चे का नाम है आवा, उसको तो आप लोग पहचानते होंगे, वो भी इधर मदरसे में पढ़ता है और अब जब आएगा तो हम लोग हाइड एंड सी खेल शुरू करेंगे। जिसने जो जीता उसको मिलेंगे 1 लाख रुपये। गैर अभी वहाँ पे मस्जिद है, इसलिए वहाँ पे पढ़ रहा है। गैर वो रहा मस्जिद, वहाँ पे पढ़ रहा है अभी वो आवा। चलिए उसको लेके चलते हैं, इधर लेके आते हैं, फिर हाइड एंड सीक खेल शुरू करते हैं। गैर वहाँ पे है मस्जिद एक। तो गैर सबसे पहले हम लोग ये जो है ना केलों का फसल है ना, जहाँ पे हम लोग केले निकालने के लिए जाएंगे, वहाँ पे नहीं, यहाँ पे रोड है पीछे, उधर हम लोग केले ढूंढने के लिए निकालने के लिए जाएंगे। आवा को जल्दी फटाफट लेते हैं, आवा को लेके आते हैं और हम लोग अभी जाएंगे केले का दरख्त उधर, इसी वो निकालने के लिए जाएंगे। हाइड एंड सीक कल करेंगे, हाइड एंड सीक को अभी धूप बहुत है। गैस आवा को तो ले लिया, अभी हम चलते हैं केले निकालने के लिए। रेडी हो? हाँ चले। गैर थोड़े केले तो यहाँ पे पड़े हुए थे, ये भी फुल पक्के हैं। गैर हम लोग चला रहे हैं, ये रहा। गैर थोड़े केले तो इधर पड़े, ये अपने बकरियों को खिला रहे। केले तो उधर पड़े हुए थे और केलों का दरख्त वो है। अभी इधर से जाते केले निकाल पकड़ते हैं और घर लेके चलते हैं, उन लोग को पक्के करते हैं। ग्रीन केले, ये आवा भी आ गया गैस। गैर ये हम लोग पहुंच चुके हैं वहाँ पे, थोड़े केले पड़े, हम यहाँ पे केले निकालने के लिए आए हैं। देखो गैस, कल हम लोग ने केले यहाँ पे छुपाए थे ताकि कोई नहीं लेके जाए केलों को। धूप ही बोरी को पता नहीं क्या बोलते हैं, ये गांव का बच्चा है ना, इसलिए। गैर अंदर से भी आप देख सकते हैं थोड़े कच्चे केले नजर आ रहे हैं। गैर हम लोग को यहाँ पे उतने पक्के केले दिखाई दे, यहाँ पे लेके आओ, हाँ सबको लेके आओ। गैस ये रहा इतने पक्के केले, ये येलो केले फुल पक्के हैं। ये पूरा जंगल टाइप का ये केलों का फसल है। देखो गाइस, वहाँ तक रास्ता जाता है। इस बच्चे ने ये थोड़े केले ढूंढ लिए, अब हम लोग आगे चलते हैं। सही है गाइस, में डर भी बहुत लग रहा है यहाँ पे। गैर यहाँ पे देखो कुत्ता आ गया, इन लोग से हम डरते नहीं है, सही ना, नहीं करो। अरे खुद ही हम लोग से डर रहे हैं, हम लोग क्या इससे डरेंगे। गैर ये फिर से ये आ गया शैतान, तो लड़का आवा है, उसका उड़ आ रहा है इधर। गैर यहाँ पे तो सांप माम का भी डर लगता है इधर, इसका ये फसलों को भी ये भी पानी फसलों को जाता है। घर पर इतना अच्छा नज़ारा है। कल वाली वीडियो पे हम और आवा और ये बच्चा हाइड एंड सीक खेल करेंगे, जिसमें जो आखिर में जीतेगा उसको 1 लाख रुपये मिलेगा। सही है? हाँ। गैर पता नहीं किसका गाड़ी जा रहा है। गैर पहले छोटा सा, अभी बुलडोजर ने थोड़ा खुदाई की है, पूरा देखो कितना बड़ा कर दिया, इसके अंदर जाने से भी डर लगता है। ये देखिए ये भी गैस चल रहे। अभी आज का व्लॉग आपको अच्छा लगा होगा, अभी के लिए आप लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए। ये गैर ये नशा थोड़ा बैठा हुआ है इधर, ये गाना चालू करके को लड़का पागल आ रहा है। ये कितना अच्छे केले।